अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं काशी ऑटो वर्क्स। दोस्तों, काशी ऑटो वर्क्स पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि ये हमारे पास चिंची रक्शे का सिलेंसर है जो हमने 70 को लगाना है। दोस्तों, इस सिलेंसर का मसला है कि ये आवाज़ करता है, अंदर से इसकी जो जाली होती है, बफल जो होती है, वो अंदर से टूट गई है। तो ये आप आवाज़ चेक कर सकते हैं। इसको हम ये आपको आवाज़ आ रही होगी। दोस्तों, इस आवाज़ को बंद करने के लिए बंद करने का तरीका आपको बताएंगे, जो कि बहुत ही आसान तरीका है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, खोलकर आपको चेक कराते हैं। जी तो दोस्तों, ये देख सकते हैं, ये इसके अंदर से खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। इस आवाज़ को हमने बंद करना है। तो दोस्तों, हमने ये करना है कि सिलेंसर को नीचे वाली तरफ से काटना है, ऊपर वाली तरफ से नहीं काटना, क्योंकि ये निशान सामने आ जाएंगे कट के। नीचे वाली तरफ से इसको हमने काटना है, ठीक है। यहाँ से इसको काट कर आपने गैस कर लेना है कहाँ से आवाज़ आ रही है। यहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है, यहाँ से आ रही है। अगर यहाँ से आ रही है तो आपने यहाँ से काटना है, अगर यहाँ से आ रही हो तो यहाँ से, अगर यहाँ से आ रही हो तो यहाँ से आपने काटना है, ठीक है। तो हम इसको गैस करते हैं कहाँ से ये आवाज़ कर रहे हैं। जी तो दोस्तों, आप हिलाकर चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा यहाँ कहाँ से हिल रहा है। तो हमने इसको चेक किया, हिलाकर यहाँ से हिल रहा है, तो हमने यहाँ से इसको कट लगाना है। तो आपके पास एक ग्राइंडर होना चाहिए और वेल्डिंग प्लांट होना चाहिए। तो हम ग्राइंडर की मदद से इसको काटेंगे। जी तो दोस्तों, ये तो चिंची रक्शी का सिलेंसर था। तो 70 मोटरसाइकिल के सिलेंसर को भी हमने वेल्ड किया हुआ है, उसकी भी आवाज़ को बंद किया हुआ है। तो आपने वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे। तो ये उसकी थंबनेल नज़र आपको आ रहा होगा, तो आप वीडियो को देख सकते हैं। जी तो दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो हम अपलोड करेंगे। 70 मोटरसाइकिल की बफल को वेल्ड करने का तरीका, सही करने का तरीका आपको बताएंगे। चिंची रक्शी के सिलेंसर में जो बफल होती है वो अलग होती है, और 70 मोटरसाइकिल के सिलेंसर में वो अलग बफल होती है। जी तो दोस्तों, ये हमने इसको इस तरह कट लगा लिए। तो आपने पेचकस की मदद से इसको उखाड़ना है। और दोस्तों, प्लास की मदद से इसको आपने पीछे करना है। ये दोस्तों, हमने इसको खोल दिया है। तो जी तो दोस्तों, हमने यहाँ से कट लगाया है। तो इसका ये जो अंदर से ये जो ढोलकी होती है इसकी, ये कई दफ़ा ये टूट जाती है। तो हमने इधर से कांटे से जैसे लगाया है, अमूमन ज़्यादातर ये टूटती है। तो ये इसकी ठीक थी, ये जुड़ी हुई थी। तो हमने इस तरफ से अब इसको कट लगाया, कट लगा के चेक किया है। तो ये वाली जो इसकी ढोलकी है, ये वाली टूटी हुई है, ठीक है। ये वाली आवाज़ कर रही है। तो अब दोस्तों, इसको रिपेयर करेंगे। तो वीडियो के साथ जुड़े रहना है आपने, और आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है ताकि आपको समझ आ सके। तो दोस्तों, आपने कोशिश करनी है कि आवाज़ को सही गैस करने। ज़्यादातर अमूमन दोस्तों, ये जो इसकी ढोलकी है, ये ज़्यादातर टूटती है। तो ये इसकी ठीक थी, ये वाली। तो ये वाली जो मेन इसकी जो होती है ढोलकी, ये टूट गई इसकी। तो इसको आप वेल्ड करेंगे। वेल्ड करने का तरीका आपको बताते हैं, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिए। जी तो दोस्तों, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये होल इसका, ये जो होल है, इस होल को और ये जो होल है, इस होल को आपस में आपने बराबर रखना है। ये वाला और ये वाला, इन दोनों को आपस में आपने बराबर रखना है, एक लाइन पर रखना है। तो तब इसका साउंड सही बनेगा। तो चलिए, इसको हम बराबर कर लेते हैं। जी तो दोस्तों, हमने इसको बराबर कर लिया है। इसकी जो ढोलकी है, इसको सिलेंसर के साथ ही आपने वेल्ड करना है। तो हमने ये जो पतरी उखाड़ी है, इसके साथ हम इसको वेल्ड करेंगे। दोस्तों, आपने इसको कम करंट में वेल्ड करना है ताकि ये आसानी से वेल्ड हो जाए। तो ये वेल्ड हो गया, मजबूती से वेल्ड हो गया। तो अब इसको दोबारा वेल्ड करेंगे। जी तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये बिल्कुल अपनी जगह पर प्लेन आ गया है।
तो अब ये इसको पहले वेल्ड करेंगे, फिर दूसरे को वेल्ड करेंगे। जी तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये एक कवर हो गया, एक वेल्ड हो गया। अब दूसरे को वेल्ड कर रहे हैं। तो दूसरे को भी वेल्ड करने का यही तरीका है, हम वेल्ड करके आपको बताते हैं। जी तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप, इसको हमने अच्छी तरह से वेल्ड कर लिया। अब इसको उठाकर हम हिलाएंगे और चेक करेंगे क्या वाकई ये आवाज़ का इसकी बंद हुई है या नहीं हुई। तो चलिए चेक करते हैं। जी तो दोस्तों अब हमने सिलेंसर वेल्ड कर लिया है, तो लगा के चेक कर रहे हैं क्या आवाज़ कर रहा है या नहीं कर रहा। ये देखिए दोस्तों, ये आवाज़ इसकी बंद हो गई है बिल्कुल। उम्मीद है दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों के साथ शेयर करें, और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों हाजिर होते हैं किसी और नई वीडियो के साथ।